एक साइड पे प्लॉट भी है, प्लॉट में वो देखने जा रहे हैं। तो चलते हैं और आपको मिलते हैं। तो भाई बाबा बाइक चला रहे हैं। तो चलते हैं प्लॉट की तरफ, देखें आप। हुई है सुबह टाइम, रात का टाइम नज़र भी नहीं आता है करीब से। हमारा जो घर का जो ऊपर टीवी हाउस का दरवाज़ा है, वहाँ से जो सामने हमारे सेन की दीवार है, वो भी नहीं नज़र आती। जब सुबह से हम स्कूल आते हैं तो अंकल हमें नहर वाली साइड से छोड़ते हैं और अंकल इतनी स्लो होते हैं, पैदल जब पैदल वाला शहर आता है उससे भी स्लो, तो इतनी स्मोक होती है नज़र भी नहीं आता कुछ। ये वाइट प्लेस मैरिज हॉल है। ये छोटी नहर बिल्कुल ज़्यादा छोटी नहर बिल्कुल सूखी हुई है। बड़ी नहर भी देसी माहौल एंजॉय।
सामने हमारा प्लॉट। ये हमारा प्लॉट है। ये सामने द्वार है ना, और एक इतना भी सारा हमारा प्लॉट। ये लंबाई जितनी भी हो सारी हमारी। कहाँ तक है? दरख्त है। तो वही जो कुछ दरख्त है ना, यहाँ तक हमारा प्लॉट है। तो जाते हैं कल मिलेंगे एक नए वीडियो के साथ। खुश रहें, खुशियाँ बांटें। अल्लाह हाफिज़।